हेलो बच्चों, कैसे हैं आप। स्वागत है आपका मेरे चैनल किड्स लर्निंग में। आज हम साउंड ऑफ यू लिखना और पढ़ना सीखेंगे, जिस वर्ड के बीच में यू अल्फ़ाबेट आता है। तो स्टार्ट करते हैं। CUT कट, BUS बस, CUP कप, MUP मप, HUG हग, RUN रन, HUT हट, JUG जग, GUM गम, SUN सन, DUCK डक, SUB सब। एक बार रिवाइज करते हैं। CUT कट, BUS बस, CUP कप, MUP मप, HUG हग, RUN रन, HUT हट, JUG जग, GUM गम, SUN सन, DUCK डक, SUB सब। ठीक है बच्चों, तो इसके आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपके पास जल्द से जल्द आ सके। थैंक यू।